नमस्कार दोस्तों हिचकी हिचकी एक ऐसी कंडीशन होती है। हमारे हिंदुस्तान में ऐसा कहा जाता है कि आपको कोई याद कर रहा है। लेकिन दोस्तों अगर हिचकी बहुत ज़्यादा आने लगी तो बहुत ही ज़्यादा परेशानी होने लगती है। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं हिचकी के बारे में। बात करेंगे हिचकी को कंट्रोल करना, मैनेजमेंट करने और इसकी कुछ कारगर होम्योपैथिक मेडिसिन के बारे में हम इस वीडियो में आज बात करेंगे। तो दोस्तों बने रहिए मेरे साथ। मैं डॉक्टर रवि, आपका अपने यूट्यूब चैनल पे बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों हिचकी एक समस्या होती है। कुछ लोगों को बहुत ही ज़्यादा हिचकियाँ आने लगती हैं और वह परेशान हो जाते हैं। खाना खाया तो हिचकी आने लग जाती है, अगर खाना नहीं खाया टाइम से तो आने लग जाती है। तो दोस्तों आज हम आपको बताएंगे इसकी कुछ कारगर होम्योपैथिक दवाएं के बारे में। दोस्तों सबसे पहले बात कर लेते हैं हिचकी क्या है। दोस्तों हिचकी एक प्रकार की ऐसी कंडीशन होती है जब हमारा डायफ्राम कॉन्ट्रैक्ट करता है या सिकुड़ता है। जब हमारा डायफ्राम सिकुड़ता है उस समय जो वोकल कॉर्ड है वो बंद होती है और इसी को हिचकी बोलते हैं। दोस्तों हिचकी आने के क्या क्या कारण होते हैं इसके बारे में ज़रा सा बात कर लेते हैं। हिचकी जब हम ज़्यादा खाना खा लेते हैं, ओवर ईटिंग के कारण हिचकी आने की समस्या होती है, या फिर हम पानी कम पीते हैं इसके कारण हिचकी आने की समस्या देखने को मिलती है, या फिर अगर हम खाना जल्दी जल्दी खाते हैं तो इस कारण भी हिचकी आने की समस्या होती है। दोस्तों हिचकी एक समस्या है, अगर समस्या है तो इसका समाधान भी है। दोस्तों अगर होम्योपैथिक दवा के बारे में बात करें तो जो पहली स्थिति आती है, पहली कंडीशन आती है, इनडाइजेशन के साथ अगर हिचकी आ रही हो या फिर डायरिया हो तो इस सिचुएशन में हम नक्स वोमिका 30 की 5-5 बूंद दिन में 3 बार सुबह, दोपहर और शाम को ले सकते हैं। खाली पेट लें तो और भी अच्छा ये मेडिसिन वर्क करेगी। एक स्थिति ऐसी आती है दोस्तों, खाना खाया और तुरंत हिचकी आने लग जाती है, तो इस सिचुएशन में इग्निशिया अमारा की 5-5 बूंद दिन में 3 बार लें, सुबह, दोपहर और शाम को। ये दवा हिचकी आने को रोकती है और उसे ठीक भी करती है। दोस्तों एक स्थिति ऐसी आती है जब कोई व्यक्ति लंबे समय से खाना न खाया हुआ हो और वो जब भोजन करे उस समय उसे तेज़ हिचकी आए, तो इस कंडीशन में हम रेटानिया 30 की 5-5 बूंद दिन में 3 बार दें। ये मेडिसिन बहुत ही ज़्यादा यूजफुल है। दोस्तों एक ऐसी स्थिति आती है जब हमारे डायफ्राम में स्पाम के कारण यानी दर्द के कारण अगर हिचकी आ रही हो तो उस सिचुएशन में कोकुलस इंडिका की 5-5 बूंद दिन में 3 बार लें। ये मेडिसिन बहुत ही ज़्यादा यूजफुल है। दोस्तों एक स्थिति ऐसी आती है जब माँ बच्चे को दूध पिलाती है यानी ब्रेस्ट फीडिंग कराती है और उसके बाद उसे हिचकी आने लगती है, तो अगर ये कंडीशन है तो उसमें ट्यूक्रियम मेरम वेरम की 5-5 बूंद दिन में 3 बार लें। आपको बहुत ही ज़्यादा हेल्प मिलेगा हिचकी को रोकने में। दोस्तों एक ऐसी स्थिति आती है जब हिचकी आने के कारण सिर दर्द शुरू हो जाता है। इस स्थिति को ठीक करने की दवा है सिंकोना ऑफिसिनेलिस 30 पावर में 5-5 बूंद दिन में 3 बार लें। आपको ये बहुत अच्छा रिजल्ट देखने को मिलेगा। दोस्तों एक ऐसी स्थिति आती है कि किसी महिला को प्रेगनेंसी में अगर बहुत ही ज़्यादा हिचकी आ रही है तो साइक्लामेन 30 की 5-5 बूंद दिन में 3 बार लें, सुबह, दोपहर और शाम को, या फिर अपने डॉक्टर की सलाह ज़रूर लें। दोस्तों एक ऐसी स्थिति आती है जब कुछ गर्म खाया तो उस सिचुएशन में अगर हिचकी आना स्टार्ट हो जाती है, यानी कुछ गर्म खाया या कुछ गर्म पीने के कारण हिचकी स्टार्ट हो जाती है, तो इस कंडीशन को, इस स्थिति को ठीक करने के लिए वेरेट्रम एल्बम 30 की 5-5 बूंद दिन में 3 बार लें, सुबह, दोपहर और शाम को लें। खाली पेट बहुत अच्छा यह मेडिसिन वर्क करेगी। आज के लिए दोस्तों बस इतना ही। आशा करता हूँ मेरा वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक ज़रूर करें। मिलते हैं दोस्तों अगली वीडियो में, तब तक के लिए
नमस्कार।